हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज की वीडियो हम करने जा रहे हैं कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट, जो मैंने काफ़ी टाइम पे किया नहीं है हालांकि, लेकिन आज मैं देखो कितनी टाइपिंग आती है मेरी। थोड़ी थोड़ी करके प्रैक्टिस करेंगे हम लोग, आगे चल के वो तो बढ़ भी जाएगी कि। तो वीडियो में आप लोग बने रहना, पूरी वीडियो की पॉज करना और पूरी वीडियो को शेयर कर देना, लाइक करना और कमेंट कर देना आपको कैसी पसंद आई। और अपने चैनल को भी शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो इधर देखना, इधर देखना, मेरे को समझ नहीं आ रहा किधर देखूँ। फिर मेरे सबसे इधर देखना, इधर देखूँ तो मेरी एक कान नहीं आ रही, इधर देखूँगा तो ये नहीं आ रही है। तो कोई नहीं, चलो देख करके अच्छा फर्स्ट वीडियो रिकॉर्ड कराऊँ विद फेस के साथ। एंड चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हम लोग कैसा क्या है। आप पूरी वीडियो वॉच करना। पहले कैमरा थोड़ा सेट करता हूँ मैं। एंड ये हो गया अपना सेट और ये होगा क्लियर। नेक्स्ट को चलो स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा अच्छी नहीं आएंगे तो ठीक है, अभी वीडियो को बंद करता हूँ और प्रैक्टिस थोड़ी कंटिन्यू करता हूँ। और वीडियो थोड़ा फास्ट में आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़, आप पसंद तो कर नहीं आई आप लोगों को, प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट करते हैं। तो ठीक है, मिलेंगे आप लोगों की नई वीडियो, तब तक के लिए बाय।